और बच्चे लोग उस दिन अपनी अम्मा के सामने ज्यादा ही उछल रहे थे। क्या रे गोरिले, तू ज्यादा बल रहा था उस दिन। बताऊँ क्या, अभी कान के नीचे बजाऊंगा तेरे को भी। हाँ बजाऊँ क्या, बताऊँ बताऊँ? मैं नहीं डरने वाला हूँ। मेरी मम्मी ने एक चीज सिखाया है, कोई अगर तुम्हें मारे तो अपने हट के सामना करना करो। अच्छा ठीक है, दूसरे को बोला क्या रे कालिया, तू ही था ना ज्यादा बोला था? अरे मैंने आज जाना तो मार दूंगा तुमको मैं। अरे बड़े भैया बचाओ मुझे। अब मेरे भैया को क्यों मार रहा है? अरे कालिया ज्यादा बोल मत, नहीं तो तेरे को ठस दूंगा अभी। मार के दिखा, हाथ लगा के दिखा। लगाऊं क्या? चल ठीक है, मैं जाता हूँ अभी, एक दो